दोपहर की तपती गर्मी में एक विशाल हाथी थकान मिटाने के लिए कीचड़ में लोटपोट हो रहा था। कीचड़ की ठंडक उसके लिए किसी राहत से कम नहीं थी। तभी कुछ ही दूरी पर एक हिप्पो यानी दरियाई घोड़ा भी कीचड़ में उतर गया। शायद उसे अंदाजा नहीं था कि यहाँ पहले से ही एक हाथी मौजूद है। जैसे ही हाथी की नजर उस पर पड़ी, वह गुस्से से झल्ला उठा। वो गरजता हुआ हिप्पो की ओर दौड़ा। अचानक माहौल में तनाव फैल गया। हिप्पो जान बचाकर भागने लगा और हाथी उसके पीछे। हाथी का गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा था। ये संघर्ष सिर्फ जमीन का नहीं था, बल्कि वर्चस्व का था। आखिरकार हिप्पो जैसे तैसे किनारे तक पहुंचा। यह घटना दिखाती है कि जंगल में भी अपनी जगह की लड़ाई होती है। चाहे वो हाथी हो या हिप्पो, हर किसी को अपनी सीमा प्यारी होती है।